गाइज आप कोई भी गाना सुनते हैं या वीडियो जो है देखते हैं तो फ़ोन का साउंड जो है काफ़ी ज़्यादा जो है कम निकलता रहता है। तो वहाँ पे आपको जो है थोड़ा यहाँ पे इरिटेट जो है फील होता है कि मेरे फ़ोन का साउंड जो है इतना कम क्यों निकल रहा है। तो अगर आप भी अपने फ़ोन के साउंड को चाहते हैं कि 2 गुना करे 500 गुना करे तो इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल आप अपने फ़ोन के साउंड को डबल कर सकते हैं। फ़ोन के आवाज़ को आप जो है काफ़ी तेज़ जो है कर सकते हैं। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा तो बिल्कुल आप अपने फ़ोन के साउंड को ज़्यादा जो है कर सकते हैं। तो कमाल का ट्रिक होने वाला है। अगर आपके फ़ोन का साउंड जो है कम निकलता है तो वीडियो जो है पूरा ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना जो है कैसे कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में एक ऐप इंस्टॉल करना होगा। ऐप हम बाद में बता देंगे कि कौन सा ऐप है। पहले चलिए उस एप्लीकेशन को हम ओपन जो है कर लेते हैं। जब पहली बार उस ऐप को ओपन करोगे तो ये ऐप जो है आपके फ़ोन में कुछ इस तरह से जो है खुलेगा। ऐप का नाम हम वीडियो के बाद में बता देंगे, वीडियो पूरा देख लीजिए पहले कि सेटिंग इसमें कैसे करना है। ये इस तरह से खुलेगा तो यहाँ पे थोड़ा देर आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे बता रहा है कि वार्निंग दे रहा है तो ओके पे टच कर दीजिएगा। अलाउ परमिशन मांगता है, यहाँ पे दे दीजिएगा। ठीक है, फ्री का एप्लीकेशन है इसलिए इस पर ऐड भी जो है आता है 5 सेकंड का, तो ऐड यहाँ से कट कर दीजिएगा। 5 सेकंड का ऐड रहता है, आप यहाँ से कट कर दीजिए या यहाँ पे ऑप्शन आता है तो यहाँ से कट कर दीजिए। अब हमारे सामने ये इस तरह से जो है खुल गया। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे 3 डॉट जो दिख रहा है इसके ऊपर टच करना है, फिर सेटिंग वाला आइकन पे टच करना है। अब यहाँ पे मैक्सिमम 60% है ना, यहीं पे आपको जो है आवाज़ बढ़ाने का ऑप्शन जो है मिलेगा। ठीक है, अगर आपके फ़ोन का आवाज़ जो है यहाँ पे कम निकलता है तो यहाँ पे आप 80 पर ले जाइए। ठीक है, 80 भी कम पड़ता है तो यहाँ पे 90 ले जाइए। तो हम पहले 80 पर रखते हैं। ज़्यादा तेज़ कीजिएगा तो यहाँ पे चरचराने लगेगा, तो यहाँ पे ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, हमें काम से काम है तो 80 पर रखना है। उसके बाद यहाँ पे बैक आ जाना है। ठीक है, शो वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा ताकि यहाँ पे वॉल्यूम जब दबाए तो वॉल्यूम कंट्रोल जो है यहाँ पे दिखाई दे। ठीक है, अब यहाँ पे हम बैक आते हैं, ये काम हमारा यहाँ पे हो गया। अब आपको यहाँ पे डिवाइस वॉल्यूम जो है यहाँ पे दिखेगा तो ठीक है डिवाइस वॉल्यूम है, और ये जो है आपको बेस्ट बूस्ट का ऑप्शन जो है देखने के लिए मिलेगा। तो पहले हम जो है यहाँ पे ऑडियो बजाते हैं। ऑडियो यहाँ पे आप सुनिए, नो कॉपीराइट। यूट्यूब पे जो है यहाँ पे नो कॉपीराइट जो है, यहाँ पे एक चैनल है यूट्यूब, वहाँ से म्यूजिक बजाते हैं। ये फुल साउंड है, सुन लीजिए फुल साउंड। फुल साउंड सुन लिए। अब यहाँ पे हम जो है साउंड बढ़ाते हैं, इसको फुल करते हैं। 80 पर चला गया, 80 सेट किए थे तो यहाँ पे 80 चला गया। अब यहाँ पे जो हम फुल कर दिए, डिवाइस वॉल्यूम भी जो है फुल कर देते हैं। अब यहाँ पे ये तो यहाँ पे ठीक है। अब यहाँ पे हम ऑडियो बजाते हैं, ये सुनिए। आपको पता चल गया होगा कि आवाज़ में कितना फर्क हुआ है। 2 गुना 4 गुना जो है आवाज़ यहाँ पे बढ़ा है। तो अगर आपके फ़ोन का साउंड कम निकलता है तो ये ऐप आपके लिए वरदान साबित हुआ कि नहीं, बताइए। कितना बढ़िया ऐप है ये। एक ऐप जो है फ़ोन के साउंड को 2 गुना जो है यहाँ पे कर दिया है। अब बता देते हैं लास्ट में कि ये ऐप आप डाउनलोड कैसे करोगे। प्ले स्टोर पे आना है, साउंड बूस्टर इंक्रीज के नाम से ये एप्लीकेशन मिलेगा, इसको फ़ोन में डाल लीजिएगा। सो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।